तीन बातें। पहली अनुभूति ये जानना, आवाज आए कि कुछ है जो मैंने आज तक सुना नहीं, देखा नहीं, परिचय में नहीं आया। अभाव रूप नहीं, सद्भाव रूप है, मुझे लग रहा है। कई बार अपनी आत्मा बहुत सर्वज्ञ से कम नहीं है, एहसास दिलाती है। वास्तु कहता है तुम्हें कुछ भी नहीं आता, किसी भूमि पर आंख बंद करके खड़े हो जाओ, वह भूमि अपने आप बता देगी कि मैं सही हूँ, या अपने आप महसूस होगा। आत्मा पकड़ लेती है, आत्मा ही सर्वज्ञ है, आत्मा ही सर्व ज्ञाता सर्व दृष्टा, आत्मा का स्वभाव है। क्या बात है महानुभाव, हम कहाँ भूल गए। हमारी आत्मा में आत्मा हूँ और आत्मा का स्वभाव है ज्ञाता दृष्टा सर्वज्ञता। जो हमारी आत्मा नहीं जान सकती वो दुनिया का कोई व्यक्ति नहीं जान सकता, और जो आत्मा जान सकती है वो भी दुनिया का कोई नहीं जान सकता। इसलिए तुम महसूस करो, है कुछ है। वो क्या है, कहाँ है, कैसा है, अभी इस चक्कर में मत पड़ना। अभी जो तुम्हारे अंदर स्पंदन हुआ है सत्ता को पकड़ो, सत्ता को पकड़ो, बट परंतु ये चक्कर में मत पड़ो। क्या है, कैसी है, कहाँ है, अभी ये प्रश्न मत उठाओ। सत्ता को पकड़ो, अभी पहला आनंद लो कि वह है। पहला आनंद लो कि वह है। फिर धीरे से कन्वर्ट करो, है नहीं हूँ। क्या कहा, है नहीं हूँ। बस ये जो आत्मा का अभिमुख होना है, पहले है का एहसास होता है कुछ जो मैंने देखना बाकी है, कुछ है जो इंद्रियों से परे है, कुछ है जो संसारी व्यक्ति से बहुत दूर है। और यही ध्यान करते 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 है में से है व्यापक है सर्व में फैला हुआ है। हमें सबसे मतलब नहीं, जो है वही हूँ। रिपीट करो, जो है वही हूँ। बस रिपीट करो, जो है वही हूँ। इसी का नाम है सोहम, इसी का नाम है सोहम। यही है ब्रह्म रूप, यही है ब्रह्म स्वरूप, यही है परमात्म रूप, यही है भगवान का रूप। सार ब्रह्मांड है सो हूँ, है सो हूँ। जो दुनिया में है वही तो हूँ मैं। और हूँ पे जब व्यक्ति टिकता है, बस वह मैं हूँ जो आज तक देखा नहीं गया। रिपीट करो, अभी मैंने क्या कहा था, दुनिया में कुछ है जो आज तक हमने देखा नहीं है। दुनिया में कुछ है जो मैंने आज तक देखा नहीं, अब हमने कन्वर्ट कर दिया। मैं हूँ वही वस्तु जिसे मैंने खुद आज तक देखा नहीं, मैं वह हूँ। आगे ना, अभी मैंने कहाँ ले गए थे तुम्हें, है बाहर। क्योंकि हम बाहर का देखते हैं, हमें दिखने में आता है। बाहरी सत्ता हम जल्दी पकड़ लेते हैं, बाहरी सत्ता को हम बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं। लेकिन बाहरी सत्ता को हमें रुकना नहीं है। बाहर सत्ता में दूसरे की सत्ता देखते देखते स्वयं सत्ता का अवर मैं हूँ।
क्या हो तुम? तो है क्या था? है क्या? प्रवचन थोड़ा कठिन है, लेकिन जो मेरी चिंतन धारा में आ जाता है, मैं उद्दिष्ट नहीं परोसता। उद्दिष्ट मालूम? जो तुम्हारे लिए ही बनाया जाए वो नहीं परोसता। मैं तो अपने लिए बनाता हूँ, तुम बीच में आ जाता हूँ तो दे देता हूँ। जज नहीं दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और इसी तरह से अपना प्यार देते रहिए। धन्यवाद।